ऑल इन वन सर्विस में आपका स्वागत है। देखिए हमारे पास एक बेस्ट ट्यूब का एक एम्पलीफायर आया है रिपेयर होने, जिसमें फॉल्ट ये है कि ये किसी ने इसमें उल्टे कनेक्शन डाल दिए, इससे ये जल गया। अब जलने के बाद इसको हमने अभी इसको शॉर्ट आउट किया है इसका फॉल्ट, तो इसमें हमें इसके 2 ट्रांजिस्टर ख़राब मिले हैं। ये वाले ये दोनों ट्रांजिस्टर जो हमने इसमें नए डाले, ये रहे वो दोनों ट्रांजिस्टर। ये देखिए ये दोनों ट्रांजिस्टर नए डाले, और इसके अलावा इसका जो इन्वर्टर सर्किट था, ये सर्किट में भी फॉल्ट था। हमने इसके इन्वर्टर को रिपेयर किया और अभी हमने इसे पूरा अपनी तरफ से पूरा कंप्लीट किया है। और इसके अलावा इसमें जो है यहाँ अंदर में 2 ट्रांजिस्टर थे, दोनों ट्रांजिस्टर हमने इसके नए डाले हैं। इसके अलावा एक फ़िल्टर ये चेंज किया है। ये देखिए हमारा ये सेट कंप्लीट है बिल्कुल, आप लोगों देखिए ये बिल्कुल कंप्लीट है। कंप्लीट है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें।